हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका। मुझे उम्मीद है आप सब ठीक ही होंगे। गर्मी का मौसम आ चुका है, बहुत सारा सीलिंग फैन आता है रिपेयरिंग होने के लिए, लेकिन ये सीलिंग फैन में बहुत ही बड़ा एक प्रॉब्लम आ रहा है। कस्टमर का कहना है सीलिंग फैन कारण में लगाने के बाद जाम हो जाता है और कारण से हटाने के बाद बिल्कुल फ्री में चलता है। पहले एक मैकेनिक को दिखाया, मैकेनिक ने दोनों बियरिंग को चेंज कर लिया, फिर भी सीलिंग फैन का प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं, अगर आपका सीलिंग फैन में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो आप उसको बिल्कुल आसानी से अपना घर पर ही ठीक कर सकते हो। तो पहले हम एक बार कारण में लगा के आपको दिखाते हैं ये सीलिंग फैन में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो देखिए, मैंने कारण में लगा दिया। कारण में लगाने के बाद सीलिंग फैन पूरा जाम हो गया, अंदर से कित कित आवाज़ आ रहा है, लेकिन सीलिंग फैन बिल्कुल नहीं चल रहा है। तो अभी हम स्विच को ऑफ करते हैं, तो आप देख सकते हो स्विच ऑफ करने के बाद बिल्कुल फ्री चल रहा है। जब हम स्विच ऑन करते हैं, सप्लाई देते हैं, तब ये सीलिंग फैन तुरंत जाम हो जाता है। तो फ्रेंड्स, चलिए अभी हम ये सीलिंग फैन को ओपन करके आपको दिखाते हैं कहाँ से ये फॉल्ट आ रहा है। आपका घर में अगर सीलिंग फैन में ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है, आप एक मैकेनिक हो या फिर किसी का भी सीलिंग फैन में ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है, फैन घिस घिस के चल रहा है, अंदर से छावन आ रहा है, आपने बियरिंग को चेंज कर लिया फिर भी फैन बढ़िया तरीके से नहीं चल रहा है, रुक रुक के चल रहा है, तो आप उसको बिल्कुल आसानी से अपना घर पर ही ठीक कर सकते हो। 1 रुपया का खर्चा नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखिए। हो सकता है वीडियो थोड़ा बड़ा हो, लेकिन ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, देखिए मैंने फ़ैन पूरा ओपन कर लिया। नीचे की साइड में आप देख सकते हो 6201 बियरिंग लगा हुआ है, बिल्कुल फ्री में चल रहा है, नया बियरिंग लगा हुआ है। तो अभी हम उसको साइड कर देते हैं और ऊपर का बियरिंग देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, पहले आपको चेक करना है कोयल में जो इंसुलेशन पेपर लगा हुआ रहता है, अगर ये इंसुलेशन पेपर हार्ड हो चुका है तो पहले आपको बार्निश करना है और बाद में ओपन करना है। तो फ्रेंड्स, देखिए मैंने पूरा ओपन कर लिया। ऊपर का बियरिंग भी देखिए बिल्कुल नया लगा हुआ है और ये बिल्कुल फ्री में चल रहा है। और इधर में आप देख सकते हो 2 वाशर लगा हुआ है। तो अभी हम ये वाशर को भी हटा देते हैं, क्योंकि ये वाशर का ज़रूरत ही नहीं है। हम ऐसे वाशर लगाएंगे तो थोड़ा टाइम चलने के बाद ये वाशर ख़राब हो जाता है। और नीचे की साइड में आप देख सकते हो शाफ्टिंग पूरा छूटा हो गया। पहले मिस्त्री भाई ने बहुत सारा स्पॉट लगा लिया, फिर भी फैन का प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ। तो अभी हमको इस कंडीशन में शाफ्टिंग चेंज करना होता है। तो फ्रेंड्स, शाफ्टिंग चेंज करने के टाइम में बहुत सारा दिक्कत आता है। हमको मार्केट से एक शाफ्टिंग लाना होता है, नहीं तो दूसरा एक डाई से शाफ्टिंग ओपन करना होता है। जब हम दूसरी डाई से शाफ्टिंग ओपन करते हैं तो हमारा दूसरा डाई बिल्कुल ख़राब हो जाता है, हम उसको कबाड़ में बेचना होता है, हमारा एक फ़ैन ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको ऐसे एक तरीका बताएंगे, नहीं तो आपका फ़ैन ख़राब होने वाला है और ना ही आपको मार्केट से शाफ्टिंग लेने का ज़रूरत पड़ने वाला है। पहले हम ये डाई को बैठा देते हैं और आपको दिखाते हैं ये दोनों के बीच में कितना गैप है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्लेड जैसा गैप आपको दिख रहा है, ज़्यादा गैप नहीं है। जब हम कारण में लगाते हैं तो ये डाई में पूरा मैग्नेट होता है। जब हम बियरिंग को चेंज करते हैं, नया बियरिंग डाल देते हैं, तो ऐसे गैप रहता है। देखिए बियरिंग बिल्कुल आराम से चला जा रहा है। अगर हल्का हल्का शाफ्टिंग छूटा नज़र आ रहा है तो आप उसको ऐसे स्पॉट लगा के चला सकते हो, लेकिन ये शाफ्टिंग काफ़ी छूटा हो गया। अब हम उसमें जितना भी स्पॉट लगाएंगे तो भी ये नहीं चलेगा, क्योंकि पहले भी मिस्त्री भाई ने बहुत सारा स्पॉट लगा लिया लेकिन ये नहीं चल रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको ऐसे एक तरीका बताएंगे, ये शाफ्टिंग से ये फैन चला के आपको दिखाएंगे, लाइफ टाइम तक चलेगा और काफ़ी दिन तक आप चला सकते हो। तो पहले आपको शाफ्टिंग के नीचे में कुछ तो ऐसे लगा लेना है और ये शाफ्टिंग को नीचे में कर देना है। 100% आपका फैन बढ़िया तरीका से चलेगा। तो देखिए बियरिंग बाद में आपको ऐसे लगाना है और देखना है नीचे की साइड में जितना भी पॉइंट है ये एक्स्ट्रा पॉइंट को आपको कटिंग कर देना है। तो अभी हम ये पॉइंट को कटिंग कर देते हैं। तो देखिए मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट को कटिंग कर लिया और अभी हम बियरिंग बैठाते हैं। तो आप देख सकते हो अब ये बिल्कुल आराम से बैठ चुका है, बिल्कुल भी लूज नहीं है। तो अभी हमको स्प्रिंग को थोड़ा कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड्स, देखिए मैंने स्प्रिंग को कटिंग कर लिया और अभी हम उसको बैठा देते हैं। पूरा गर्म है ये, तो बियरिंग को भी बैठा देते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए अब ये बियरिंग बिल्कुल बढ़िया तरीक़ा से बैठ चुका है, अब ये बिल्कुल भी लूज नहीं है। तो अभी हम उसको फिटिंग कर देते हैं और आपको एक चीज़ दिखाते हैं, आगे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। जब हम सीलिंग फैन में शाफ्टिंग आप
डाउन करते हैं या फिर पहले का शाफ्टिंग रिपेयरिंग नहीं हो रहा है, शाफ्टिंग को चेंज करके हम नया शाफ्टिंग लगाते हैं तो साथ में सीलिंग फैन का डाई भी अप डाउन हो जाता है। तो अभी हम उसको लगाते हैं और आपको दिखाते हैं डाई कितना अप डाउन हुआ है और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, अब ये बिल्कुल भी नहीं चल रहा है, पूरा जाम हो चुका है। तो अभी हम ये डाई को पूरा बैठा देते हैं। आप देख सकते हो बैठाने के बाद भी नहीं चल रहा है। तो अभी हमको ये डाई को ऐसे हल्का हल्का घुमाना है और देखना है कौन सी साइड में टच हो रहा है। जो साइड में आपको दिख रहा है टच हो रहा है, ये साइड को आपको नीचे में कर देना है। अगर ये साइड नीचे है तो आपको थोड़ा ऊपर में कर देना है। तो अभी हम ये साइड को ऐसे थोड़ा नीचे में कर देते हैं और देखते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, अब ये थोड़ा थोड़ा फ्री हो चुका है, ये साइड में थोड़ा थोड़ा टच हो रहा है। तो अभी हम ये साइड को भी थोड़ा नीचे में कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे आपको फिटिंग करना है, ऐसे आपको लेवल में लाना है। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल फ्री हो चुका है, अब ये किधर में भी टच नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, अभी हमको लेना है 6202 एक बियरिंग। ये बियरिंग से हमको 2 वाशर बनाना है। तो पहले हम ये बियरिंग को ओपन कर देते हैं और 2 वाशर बनाते हैं। हम चाहे तो उसकी जगह में प्लास्टिक का वाशर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक का वाशर लगाएंगे तो ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, आपको थोड़ी मेहनत करना है। 6202 बियरिंग को ओपन करके आपको वाशर बनाना है तो काफ़ी दिन तक चलेगा, आप उसको ज़्यादा दिन तक चला सकते हो, उसका वाशर कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने उसको पूरा ओपन कर लिया और अभी हम उसका ये पॉइंट को कटिंग कर देते हैं। तो देखिए मैंने उसको पूरा कटिंग कर लिया और अभी हम उसको अलग कर देते हैं। काफ़ी गर्म है यार, तुरंत आपको हाथ नहीं लगाना है। देखिए धुआं निकाल रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ऐसे एक बियरिंग को कटिंग करना है तो आपको 2 वाशर मिल जाएगा और ये दोनों वाशर का यूज़ करेंगे तो काफ़ी दिन तक चलेगा, वाशर ख़राब नहीं होगा। तो अभी हमको ये तीनों वायर को बाहर निकालना है। तो ऐसे हम निकालने की कोशिश करेंगे तो अब ये बाहर नहीं आएगा। तो आपको ऐसे एक धागा लेना है और पहले ये शाफ्टिंग के अंदर से ये धागा को डाल देना है और बाद में आपको धागा की दूसरी साइड में ये वायर को ऐसे बांध लेना है। जब हम धागा से ऐसे खींचेंगे तो अब ये आराम से वायर बाहर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो वायर आराम से बाहर आ चुका है। तो अभी हम उसका ये वाशर को लगा देते हैं और उसको बिल्कुल बढ़िया तरीक़ा से बैठा देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये बिल्कुल बढ़िया तरीक़ा से बैठ चुका है। अब हम उसको काफ़ी दिन तक चला सकते हैं, उसका वाशर कभी भी ख़राब नहीं होगा। प्लास्टिक का वाशर लगाते तो प्लास्टिक का वाशर कुछ दिन चलने के बाद ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अभी हम ये फ़ैन को पूरा फिटिंग कर देते हैं और आपको दिखाते हैं ये फ़ैन का कमाल, ये फ़ैन कितना बढ़िया तरीक़े से चलता है। पहले तो आपने देखा होगा फ़ैन करंट में लगाने के बाद पूरा जाम हो जाता है, हाथ से घुमाने के बाद भी ये फ़ैन नहीं चलता और करंट से हटाने के बाद हम फ़ैन बिल्कुल आराम से चला सकते हैं, फ़ैन पूरा फ्री हो जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मैंने बारीकी से आपको दिखाने की कोशिश किया, उम्मीद करता हूँ आपका समझ में आया होगा। फिर भी आपका समझ में नहीं आ रहा है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हो, ये भाई आपका ज़रूर मदद करेगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो फाइनली मैंने फ़ैन को पूरा फिटिंग कर लिया और पहले की जैसे हम हाथ से घुमाया तो अभी हम करंट में लगा के स्विच ऑन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ़ैन बिल्कुल बढ़िया तरीक़े से चल रहा है। पहले तो ऐसे स्विच ऑन करने के बाद फ़ैन पूरा जाम हो जाता है। तो अभी हम उसको बंद कर लेते हैं और दोबारा आपको चला के दिखाते हैं। तो देखिए स्विच ऑन करने के बाद ये काफ़ी बढ़िया तरीके से चल रहा है, पहले की जैसे प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, ऐसे तो कैमरा में आपको क्लियर नहीं आ रहा है फ़ैन कितना स्पीड से चल रहा है। तो देखिए मैंने ये फ़ैन को घर में लगा दिया और आप देख सकते हो फ़ैन का हालत, ये फ़ैन कितना बढ़िया तरीके से चल रहा है और ये फ़ैन का स्पीड आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा स्पीड से चल रहा है। शायद आपको आइडिया हो गया होगा उसका स्पीड देख के ये कितना बढ़िया तरीके से चल रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले एक इंटरेस्टिंग वीडियो में।